अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय गोल्डन किचन। आज हम ब्रेड क्रम्स बना रहे हैं डबल रोटी से। ये हम डबल रोटी के स्लाइस लिए हैं 4 अदद। ये आपने सादी वाली ब्रेड लेनी है, वाइट वाली मीठी ब्रेड नहीं लेनी। 2 तरीकों से हम बनाना सिखाएंगे आपको। और इधर हमने 4 स्लाइस लिए हैं। ये ऊपर वाले जो स्लाइस होते हैं ये बच्चे खाते नहीं हैं, तो फिर ये वेस्ट करने की बजाय आप इसके ब्रेड क्रम्स बना लें। एक हम सेक कर बनाएंगे और एक पहले इसको हम चॉप करेंगे, बाद में इसे हम फ्राई करेंगे। ठीक है, तो पहले जो बना रहे हैं वो आपको बताते हैं। आपने एक मिक्स ले लेना, चॉपर या ग्राइंडर। उस पर आपने ये डबल रोटी के पीस ऐसे जो है वो तोड़ के डाल देने हैं। बाज़ औक़ात हम सैंडविच बनाते हैं तो उसके किनारे जो होते हैं वो काटते हैं, तो उसे आप वेस्ट ना करें। उसके भी आप ब्रेड क्रम्ब ऐसे ही बना सकते हैं। ऐसे डबल रोटी ऐसे हमने सारी इसको छोटे छोटे पीसेस करके इसको हमने चॉपर कर लेना है। ये इसको हमने चॉप कर लिया ब्रेड को। ये देखें, इसकी शक्ल इस तरह हो गई है, ये देखें। और अब हमने गैस ऑन करना है और ऊपर आप कोई नॉन स्टिक पैन, तवा, फ्राई पैन जो भी आपके पास है वो आप उसे चूल्हे पे रखें। और ये जो ब्रेड क्रम्ब आपने चॉप की है ये इसमें आपने डाल देनी है। इसी तरह आपने चमचा चलाते रहना, चमचा आपने रोकना नहीं है ताकि ये जल ना जाए। और इसी तरह आपने इसको बिल्कुल ये करना है तकरीबन गोल्डन। ये हमें तकरीबन 7-8 मिनट हो गया इसे रोस्ट करते हुए हमें। और आपने ये क्रिस्पी होने तक आपने ये फ्राई करना है कि डबल रोटी में जो नमी वगैरह होती है वो उसका पानी बिल्कुल खुश्क हो जाए, क्योंकि डबल रोटी ताज़ा होती है और वो उसमें नमी होती है थोड़ी। आपने बिल्कुल क्रिस्पी होने तक इसे ऐसे फ्राई करना। और अगर मोटे मोटे थोड़े से हैं तो आप ऐसे चम्मच की मदद से इसे आप मैश कर लें ताकि वो थोड़े बारीक हो जाए। और ये हमारे ब्रेड क्रम्ब जो है इस तरीके से बनके रेडी है। अब हम जो चूल्हा है वो ऑफ करते हैं और आपको दिखाते हैं। ये क्रिस्पी क्रिस्पी की आवाज़ आ रही होगी। और ये देखें, आपने अगर मोटे हैं दाने तो इसको हाथ से भी आपने ऐसे इसको कर देना थोड़ा सा मैश। और इसे अब हम दूसरे तरीके से अब बनाना सिखाते हैं आपको। इसको एक तरफ रखते हैं। ये ब्रेड क्रम्ब हम दूसरे तरीके से बना रहे हैं। इसके लिए हमने गैस ऑन की है और ऊपर हमने एक तवा रख दिया। आप पैन भी ले सकते हैं या कोई खुला बर्तन। और ये ब्रेड स्लाइस हैं 4 अदद। इसको तवे पे हमने सेकना है और इसको घी ऑयल वगैरह कुछ नहीं लगाना। और इसको क्रिस्पी होने तक हमने दोनों साइडों से सेकना है। बिल्कुल आपने हल्की आंच पे करना है कि इसके किनारे जल ना जाए। और इसको आपने किसी रुमाल की मदद से या किसी साफ कपड़े की मदद से ऐसे दबाना है ताकि अंदर तक ये क्रिस्पी हो जाए, क्योंकि इसे हमने बाद में फ्राई नहीं करना, बस इसे हमने ग्राइंड या चॉप करना है और ये तैयार हो जानी है। ये देखिए, ये क्रिस्पी हो गए हैं। और ये चूल्हा हम बंद कर देते हैं और इसे थोड़ा सा ऐसे दबाते हैं ताकि ये थोड़े ठंडे भी हो जाएं। और अगर थोड़े बहुत रह गए हैं तो वो भी हो जाएंगे। बस आपने एहतियात रखनी है कि ये जले नहीं, ठीक है। और इसे फिर हम चॉप करते हैं। ये देखें, ये बहुत गर्म है, ये टूटने में बिल्कुल ऐसे क्रिस्पी से हो गए हैं। अब हम इसे चॉप करते हैं, इसके टुकड़े करके। ये हमने इसे चॉप कर लिया। अब हम इसे डिश आउट करते हैं। ये थोड़े से ना अभी नरम है, इसको हवा लगेगी थोड़ी देर। इसको आप पंखे के नीचे जब रखेंगे तो ये क्रिस्पी हो जाएंगे। और फिर इसे आप हाथों की मदद से, अगर आपको थोड़े मोटे लगे तो आप ऐसे इसे थोड़े मैश कर लीजिए। और इसे हम डिश आउट करते हैं। ये दोनों तरह की हमने ब्रेड क्रम्स बना के आपको दिखा दी हैं। मैं वैसे इस तरह बनाती हूँ, कच्ची डबल रोटी को चॉप करके और फिर बाद में पैन में इसे रोस्ट कर लेती हूँ। दोनों तरीके सही हैं। वैसे आप कच्ची डबल रोटी को आप चॉप करके वैसे भी लगा सकते हैं ताज़ा। और मैं ब्रेड क्रम्ब ज़्यादा बना के नहीं रखती, इसे सके 1-2 पीस से जितना मुझे चाहिए मैं उतना बना लेती हूँ और यूज़ कर लेती हूँ, क्योंकि इसे ज़्यादा देर हम नहीं रख सकते। और ये देखें, ये कितने क्रिस्पी हैं। और ये जो इधर वाले हमने बाद में बनाए हैं, ये अभी थोड़े से इसमें नमी है, ये इसे हवा लगेगी तो ये हो जाएंगे। दोनों तरफ से ठीक है।
आप जैसे बनाना चाहें बना लें। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया। बेल आइकन दबाएं ताकि मेरी वीडियो आने पर सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और ट्राई करें और कमेंट दीजिए। शुक्रिया।